कीबोर्ड इसलिए कभी ABCD वाले सही ऑर्डर में नहीं होता है, क्योंकि आज जो हम कीबोर्ड का यूज करते हैं उसे क्वाड्रेटिक कीबोर्ड बोलते हैं और इसे लगभग 1870 में यह चचा ने बनाया था। पर इन्हें ऐसी क्या चुल मची जो इन्होंने पूरे अल्फाबेटिकल ऑर्डर की वाट लगा। तो देखो गलती इनकी भी नहीं है, इन्होंने तो जबकि सही ऑर्डर वाला कीबोर्ड बनाया था, पर सही ऑर्डर बनाने की वजह से लोगों को कीबोर्ड पर जल्दी जल्दी टाइप करना आ गया। पर दिक्कत ये थी कि उस टाइम पर जो टाइपराइटर चलते थे वो जल्दी जल्दी टाइप करने की वजह से अटक जाते थे। तो इन चचा ने कीबोर्ड का अल्फाबेटिकल ऑर्डर उल्टा सीधा कर दिया ताकि लोग जल्दी जल्दी टाइप ना कर पाए और टाइपराइटर अटके भी नहीं। और आज तक यही कीबोर्ड चल रहा है।